CG125 या CD70 के स्विंग आर्म से अगर आपने बुश रिमूव करने हैं तो उसके लिए एक छोटा सा टूल है और इस तरह से आप आसानी से आप ये बुश रिमूव कर सकते हैं। अगर आपके पास ये टूल नहीं है तो आप एक सॉकेट और एक बड़े बोल्ट की मदद से भी ये आसानी से निकाल सकते हैं। बहुत आसान है। इससे स्विंग आर्म के बैलेंसिंग में या किसी भी किस्म का कोई फ़र्क नहीं आता। चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें।